अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं एहसान और आप देख रहे हैं एहसान इलेक्ट्रिक वर्क्स यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूं एक 5 वोल्ट पोर्टेबल MP3 प्लेयर के बारे में कि आप इसको किस तरीके से रिपेयर कर सकते हैं। ये जो मेरे पास MP3 प्लेयर था ये ख़राब हो चुका, इसकी जो वॉल्यूम IC थी वो डेड हो चुकी थी। अब मैं आप लोगों को बताऊंगा कि इस IC के अंदर आपने किस तरीके से एक दूसरा मॉड्यूल सेट करना है जो कि आसानी से मिल जाता है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आप लोगों को हमारे हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन डेली मिलते रहे। दोस्तों ये जो MP3 प्लेयर है ये ख़राब हो चुका है। इसके अंदर ये जो सर्किट लगा हुआ है ये आवाज़ नहीं दे रही है। तो सबसे पहले मैं इसको खोल लेता हूँ और खोलने के बाद मैं आपको तरीकाकार बता देता हूँ किस तरीके से आपने इसके अंदर एक मॉड्यूल सेट करना है, जो कि वो मॉड्यूल मार्केट में आसानी के साथ मिल जाते हैं। सबसे पहले मैं इसको खोल लेता हूँ और उसके बाद मैं आपको पूरा तरीकाकार इसके बता देता हूँ। जैसे कि ये इसको मैंने खोल दिया, अब इसके अंदर जो दूसरा वाला पेज है उसको खोल लेता हूँ। अब इस मॉड्यूल को तो मैंने खोल लिया, इसके बाद मैं आपको चेक करवाता हूँ किस तरीके से ये वर्क करता है। सबसे पहले मैं इसकी जो सर्किट है वो निकाल लेता हूँ। इस सर्किट को निकालने के बाद अब मैं इसको चेक करूँगा कि ये वॉल्यूम जो है इसकी ठीक है या ख़राब है। आप लोगों को मैं दिखा देता हूँ सबूत के साथ कि ये बिल्कुल डेड हो चुका है। सबसे पहले मैं इसको ऑन कर लेता हूँ, लेकिन ये जो है इसकी बैटरी डेड हो चुकी है। इस सर्किट में ऑन करूंगा लेकिन इसकी ये जो दूसरी बैटरी है ये ख़राब हो चुकी है। इसके ऊपर मैं एक और बैटरी सेट करूंगा ताकि आपको मैं चेक करवा सकूं। सबसे पहले मैं इसको ऑन बटन प्रेस कर लेता हूं। देखिए दोस्तों ये ऑन नहीं हो रहा है क्योंकि इसकी जो ये IC है ये ख़राब हो चुकी है, इसकी वजह से इसकी बैटरी भी डेड हो चुकी है। अब इसकी जो बैटरी है इसको मैं रिप्लेस कर लेता हूँ और साथ ही इसके अंदर मॉड्यूल भी सेट कर लेता हूँ और आपको तरीकाकार बता देता हूँ। इसके अंदर जो डेड बैटरी थी इसको मैंने निकाल लिया और साथ ही इसके ऊपर मैंने मॉड्यूल को भी सेट कर लिया है। तो चलिए दोस्तों हम चलते हैं इसकी डेटा शीट के ऊपर कि हमने इसको किस तरीके से ज्वाइंट किया हुआ है। दोस्तों इस ख़राब IC को हमने सर्किट से निकाल लिया है और इस IC की जो नीचे फ्रेंट लगे हुए थे सर्किट के ऊपर आपने सर्किट से इसी तरीके से इस मॉड्यूल को कनेक्शन देने हैं और इस मॉड्यूल से ही आपने स्पीकर को आउटपुट देना है। तो चलिए दोस्तों हम इसको चेक करते हैं ये किस तरीके से वर्क कर रहा है। Play by USB drive. If I ain't fucking with them packs, no, we gon' send them back. And we ain't fucking with no rat, we try and get them back. I know they mad about that dog, was they can get them back. No, they ain't living how we living it for real. All up in Cali, we poppin' it on the hill. दोस्तों अगर आप लोगों को हमारी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इसको लाइक करें ताकि हमारी हौसला अफजाई हो सके और दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी कुछ फ़ायदा ले सके।